कुछ अमेजिंग फैक्ट्स बर्ड्स के बारे में। क्या आपको पता है कि उल्लू अपनी आंखें रोटेट नहीं कर सकता? अफ्रीकन ग्रे पैरेट दुनिया में सबसे ज्यादा बात करने वाला पैरेट है। यह 1 मिनट में 800 वर्ड्स बोल सकता है। एक ग्रीन वुडपेकर एक दिन में 2000 तक चींटियां खा सकता है। दुनिया का सबसे बड़ा बर्ड ऑस्ट्रिच यानी कि शुतुरमुर्ग। आपको पता है कि इंसानों द्वारा खाए जाने वाले प्रोटीन में 75% प्रोटीन सिर्फ और सिर्फ चिकन से मिलता है। दुनिया में 75% बर्ड्स की स्पीसीज रेन फॉरेस्ट में मिलती हैं। क्या आपको पता है कि एक बर्ड्स के फीदर यानी पंखों का वजन उसके स्केलेटन यानी ढांचे से भी ज्यादा होता है? अकेले यूएसए में 41 मिलियन पेट बर्ड्स पाए जाते हैं।